नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे इस चैनल में। दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए बच्चों में होने वाले नॉर्मल वायरल फीवर, कॉमन कोल्ड, सर्दी जुकाम के लिए एक बेहतरीन शालुविन कोल्ड ड्रॉप्स है। दोस्तों, यह इप्का कंपनी का बहुत ही फेमस ब्रांड है जिसका उपयोग बच्चों में कॉमन कोल्ड, सर्दी जुकाम और नॉर्मल फीवर के लिए किया जाता है। दोस्तों, ये ड्रॉप आमतौर पर 1 साल तक के बच्चों के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है। इसकी कीमत की अगर बात करें तो ये जनवरी 2018 में मैन्युफैक्चर डेट है, तब इसकी कीमत जब नियर अबाउट 46 रुपये के आसपास है। अगर हम इसके कंपोजिशन की बात करें तो पैरासीटामॉल 125 mg, फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg एंड क्लोराफिरामिन मिलेट 1 mg पर ml है। दोस्तों, इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर की एडवाइस ज़रूर ले लें। और दोस्तों, ऐसे ही मेडिसिन के बारे में जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। यूट्यूब चैनल है दोस्तों, सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम और अच्छी वीडियो बना पाते हैं। थैंक यू।